माफ कीजिए महाराज रोनाल्ड, मैं समझा नहीं। दादाजी, एरेंडेल की सारी सेना को तैयार करो। पर महाराज उन्होंने तो हम पर पूरा भरोसा किया है। वो लोग जादू टोना करते हैं और इसीलिए वो हमारे लिए खतरा है। दादाजी, ऐसे लोग खुद को ताकतवर समझने लगते हैं, राजा से भी ज्यादा ताकतवर। ऐसे जादू टोना करने वालों पर भरोसा नहीं कर सकते। ये बिल्कुल सच नहीं है। ये बस आपका डर है और डर पे भरोसा नहीं करते। ये बांध असल में इनकी जमीन को खोखला कर देगा और तब इन्हें हमारी पनाह में आना पड़ेगा। जब वो जश्न मनाने आएंगे तब हमें उनकी ताकत और तादाद दोनों का अंदाजा हो जाएगा। हमारे गौथल्रा के साथियों, जो प्यार आपने हमें दिया है उससे कहीं ज्यादा हम आपको देंगे। महाराज, बाघ हमारे पानी को रोक रहा है, जंगल भी सूख रहा है और उत्तर का रास्ता भी बंद हो गया। देखो देखो, यहाँ नहीं वहाँ ऊपर चल के बात करते हैं, साथ में बैठकर हल निकालते हैं। सीधे रास्ते की कौन सी टेढ़ी राह चुनी? ये बांध असल में इनकी जमीन को खोखला कर देगा और तब इन्हें हमारी पनाह में आना पड़ेगा। महाराज रोनाल्ड, बाघ जंगलों को बर्बाद कर रहा है। एल्सा ने ढूंढ ही लिया। क्या ढूंढ लिया? बीते हुए कल का सच। ये मेरे दादाजी हैं। नॉर्थ अल्ट्रा के सरदार पे हमला कर रहे हैं जो निहत्थे हैं। ओलाफ, वो बांध अमन का तोहफा नहीं, वो एक धोखा था। लेकिन हम तो कभी